स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। और आप देख सकते हैं हमने जो फर्नीचर का ऑर्डर लिया हुआ था शादी के लिए, वो बेड कंप्लीट हो चुका है, सोफ़ा भी कंप्लीट हो चुका है और वार्डरोब का काम चालू है। तो फिटिंग होने के बाद काफ़ी सुंदर सा लग रहा है ये बेड। जैसा कि डिज़ाइन दिया गया था सेम टू सेम उसी के जैसा हमने तैयार किया। और ये वार्डरोब का काम भी ज़ोरों शोर से चल रहा है और 2 दिन इसमें लगने को है। 2 दिन के बाद ये भी कंप्लीट कर दी जाएगी हमारी तरफ से। और सोफ़ा भी जैसा कि डिज़ाइन में था सेम उसी तरीके से हमने कर दिया है और कंप्लीट होके आ गया।